रहा होगा, मौसम हो रहा है क्या ही बताऊं। ये मौसम है, घूमने से बाहर है और साफ सुथरी सड़कें और साफ सुथरा मौसम हो रहा है, क्योंकि बारिश ही होने भी है कि पूरा सब कुछ हो चुका है, एकदम साफ साफ हो गया है। और आगे से बैठी है किट्टू पापा। छुट्टियाँ ख़त्म हो गई हैं लेकिन मौसम